हम आ चुके हैं ड्रैग रेस करने के लिए इलेक्ट्रिक साइकिल और हमारी न्यू डर्ट बाइक के बीच। गिर गया। Guys, Saurabh Joshi की old video clips देखकर आपकी आंखें फाती की फाती रह जाएंगे। उससे पहले बताओ, आप अपनी माँ से ज्यादा प्यार करते हो या इंस्टाग्राम से? अगर आप अपनी माँ से ज्यादा प्यार करते हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब, लेकिन अगर इंस्टाग्राम से करते हो तो शेयर करें। फर्स्ट राउंड में तो पीयूष जीत गए, सेकेंड राउंड में जीता हूँ मैं। तो अब करते हैं थर्ड राउंड, देखते हैं इसमें जो जीतेगा वो फाइनल जीतेगा। फाइनल विनर मैं ही हूँ क्योंकि मैं पैडल मारा हूँ ना, पैडल के साथ में तेज भाग गई।